सत श्रीकाल फूड लवर्स। डे 3 ऑफ रीबिल्ड विद राशिका। आज कोई इमोशनल बात नहीं, आज सीधा स्ट्रक्चर। कल हमने बात की थी कि कैसे वेट बढ़ गया धीरे धीरे छोटी छोटी चीज़ों के ऐड होने की वजह से। तो ऑब्वियस क्वेश्चन है कि अब मैं क्या चेंज कर रही हूँ। सबसे पहले नो रिवेंज डाइटिंग। मैं कार्ब्स बंद नहीं कर रही, खाना भी स्किप नहीं कर रही और 2 घंटे कार्डियो करके पैनिक भी नहीं हो रही हूँ। सिंपल चीज़ें करना है, जैसे कि प्रोटीन ले रही हूँ, रेगुलर स्ट्रेंथ ट्रेनिंग और डेली मूवमेंट भी करना है, चाहे वो वर्कआउट हो या स्टेप्स। और अपनी स्लीप को सीरियसली प्रायोरिटी देना। बस। वेट लॉस कॉम्प्लिकेटेड नहीं होता, हम उसको इमोशनल बना देते हैं। इस बार मैं इमोशनल नहीं हो रही, मैं कंसिस्टेंट हो रही हूँ। और सही कहूँ तो डिफरेंस वही होता है। आज का डाइट कैप्शन में है और अगर आप भी प्रॉपर स्ट्रक्चर फॉलो करना चाहते हो देन कमेंट प्लान।